सबसे पहले क्या करना है आपको अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है या एप्पल का फ़ोन है, अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो आपको क्या करना है, प्ले स्टोर पे जाना है, वहाँ पर लीजेंड कंपनी पार्टनर ऐप सर्च करना है। लीजेंड कंपनी पार्टनर ऐप को सर्च करना है, या अगर आपको लिंक डाउनलोड नहीं कर पा रहे, डिस्क्रिप्शन में आपको प्ले स्टोर का भी ऐप स्टोर का दोनों लिंक आपको मिल जाएगा, वहाँ से ईजिली आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये मैंने ऐप ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा लीजेंड कंपनी का। तो इसमें हम कॉन्टैक्ट नंबर डालेंगे। सबसे पहले अगर अपना अकाउंट क्रिएट करना है तो साइनअप करेंगे। जैसे आप साइनअप करते हैं उसमें आपके पास जो भी फ़ोन नंबर उस पर OTP जाएगा। OTP जाने के बाद आपको क्या करना है, OTP इसमें इंटर करना है। मैंने OTP डाल दिया, ये हो गया लॉगिन। अब इसमें आ रहा है ऑप्शन आपको जो सर्विस चूज़ करने का। तो मेरा जो